गुड मॉर्निंग बेटा। कल अपन लेक खा रहे सी मिठन नीवी नानका गुण चंगियाइयां तर। ठीक है, लेक करने तो बाद असि निजी पत्र करांगे। ठीक है, पहले लेक करना है, उस तो बाद असि निजी पत्र करते हैं। ठीक है, लेक अपा फर्स्ट पहला कर लिया सी, मीनिंग भी कर लिया सी, जान पहचान। ठीक है, तुक दा अर्थ थर्ड पॉइंट केड़ा कीता सी पा मिठे ते कोड़े बोला रस है। ਕਿਹੜਾ ਪਾ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਸਿੰਪਲ ਦੇ ਰੁੱਖ ਦੀ ਉਦਾਹਰਣ। ਬਸ ਇਹਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤੇ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਫਿਫਥ ਪੁਆਇੰਟ, ਨਿਮਰਤਾ ਅਹਿਮ ਗੁਣ। ਨਿਮਰਤਾ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਜਾਂ ਵੱਡਾ ਗੁਣ। पहला सिंबल दे रुख दी उदाहरण सुन लो बेटा। फोर्थ पैरा सी सिंबल दे रुख दी उदाहरण। ठीक है, गुरु जी ने सिंबल दे रुख दी उदाहरण देंदे होया समझाया है कि जिस तरह सिंबल दा रुख वड्डे आकार दा हुंदा है पर ओदे जिहड़े फल हन बक बके हुंदे हन, बेस्वादे हुंदे हन, ओदा कोई स्वाद नहीं हुंदा। जदों भी कोई पंछी ए आस करके आंदा है कि इतों फल खावेगा तो अपना पेट भरेगा, पर बिना खाद्या हुए वापिस चला जाता है क्योंकि उन्हां फलों का कोई स्वाद नहीं होता। इसे तरह गुरु जी ने कहा है कि कोई इंसान जिन्ना मर्जी वड्डा क्यों ना होवे, अमीर क्यों ना होवे, पर जे उसने किसी का कोई फायदा नहीं किया या किसी गरीब की या लोड़वंद की मदद नहीं की तो अमीरी का ਉਹਦੇ ਠਾਠ ਬਾੜ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਲਾਭ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਿਮਰਤਾ ਅਹਿਮ ਜਾਂ ਵੱਡਾ ਹੋ। ਤੇ ਨਿਮਰਤਾ ਭਾਵ ਕਿ ਨਿਭ ਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਨਿਮਰਤਾ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਨਿਭ ਕੇ ਰਹਿਣਾ। ਨਿਮਰਤਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਗੁਣ ਹੈ। ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਨਿਮਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਦਾ, ਆਪਣੀ ਧਨ ਦੌਲਤ ਦਾ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਉੱਚੀ ਪਦਵੀ ਦਾ, ਉੱਚੀ ਪਦਵੀ ਮਤਲਬ ਪੋਸਟ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ, ਉੱਚੀ ਪਦਵੀ, ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਮਦਦ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਖੁਦ ਧਰਤੀ ਦੇ ਆ ਕੇ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੁਸੀਬਤ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਨਿਮਰਤਾ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਜਾਂ ਵੱਡਾ ਗੁਣ। ਨਿਮਰਤਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਗੁਣ ਹੈ, ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਗੁਣ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਪਦਵੀ ਤੇ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਪਰ ਜੇ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਨੀਵਾ ਹੈ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਖੁਦ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੁਸੀਬਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅਜਿਹੇ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਨਿਮਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਮਦਦ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਖੁਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਅਜਿਹਾ ਆਦਮੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਰੱਕੀਆਂ ਨੂੰ ਛੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਫਲਤਾ ਹਾਸਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਨਿਮਰ ਵਿਅਕਤੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਉਹਦਾ ਆਦਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ ਨਿਮਰ ਹੋਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਰ ਕੋਈ ਚਾਹੇ ਬੱਚਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਆਪਾਂ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨਿਮਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਆਵਾਂਗੇ, ਛੋਟੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰੇਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਨਿਮਰਤਾ ਦਾ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਬੇਟਾ? ਨਿਮਰਤਾ ਹੈ ਗੁਣ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਹੰਕਾਰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਔਗੁਣ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਿਮਰਤਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਗੁਣ ਹੈ, ਉਸੇ ਦਾ ਓਪੋਜਿਟ, ਨਿਮਰਤਾ ਦਾ ਓਪੋਜਿਟ ਹੰਕਾਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਲਰਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨਿਮਰਤਾ ਦਾ ਓਪੋਜਿਟ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਹੰਕਾਰ। ਦੋ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣ ਗਏ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੰਕਾਰ ਵੱਡਾ ਔਗੁਣ। ਹੰਕਾਰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ ਹੰਕਾਰੀ ਹੈ, ਆਕੜ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਕਰਦਾ ਹੈ,
छोटिया ना आदर नहीं करता, वड्डिया ना आदर नहीं करता, ठीक है। अहंकार की एक वड्डा ओगुण है, ठीक है। जे कोई व्यक्ति वड्डिया की रिस्पेक्ट नहीं करता, वड्डिया का आदर नहीं करता, ठीक है, बड़ा आकड़ वाला है, बड़ा अहंकारी है, उस इंसान की मदद कोई भी नहीं करता जो मुसीबत दे विच हुंदा। वही लाइन में रिपीट करती ना, जे एदी मदद हर कोई करेगा, उस लाइन में चेंज करता, इजी हो गया ना, ठीक है। जेड़ा अहंकारी व्यक्ति होएगा ओदी मदद जेड़ा भी कोई नहीं करे, क्योंकि उन्हें किसे नाल कदी प्यार नाल गल कीती ही नहीं, ठीक है, किसे दी मदद कीती ही नहीं। उस इंसान की मदद क्यों कोई करे जेड़ा अहंकारी है, जिहदे विच आकड़ है, ठीक है। इसलिए ये अहंकार केड़ा वड्डा अवगुण है। जेड़ा व्यक्ति अहंकारी हुंदा है, ना तो परमात्मा उस व्यक्ति की मदद करता है, ना तो कोई इंसान उसकी मदद करता है। जेड़ा एक अहंकार है, गुस्सा अहंकार व्यक्ति नूं कहिंदे, जेड़ा जेड़ा व्यक्ति नूं चाहे जिन्नी मर्जी मतलब पढ़िया लिखिया क्यों ना होवे, जिन्ना मर्जी अमीर क्यों ना होवे, पर जेड़ा अहंकार हुंदा है कहिंदे ना बंदे नूं बंदे दा सब कुछ खा लैंदा है, ठीक है। अहंकारी व्यक्ति दा सब कुछ खा लैंदा है, क्योंकि जेड़ा कि जदों गुस्से विच आंदा है, जदों अहंकारी व्यक्ति गुस्से विच आएगा उन्हूं सही ते गलत की समझ ही नहीं होएगी कि जो कर रहा है गुस्से दे विच, अहंकारी व्यक्ति जो गुस्से कर रहा है वह गलत है या ठीक है। ते कई बार गुस्से दे विच आ के वह बहुत वड्डी गलती कर बैठता है, ते अपना ही नुकसान कर बैठता है, ठीक है। जिहड़ा अहंकारी व्यक्ति होएगा दूसरे नूं तां नुकसान पहुंचाएगा ही, उहदा अपना भी नुकसान हुंदा कि दे विच आ के गुस्से दे विच आ के अहंकार दे विच आ के ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਤੇ ਗਲਤ ਦੀ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪਹਿਚਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਬੇਟਾ? ਕਲੀਅਰ ਵਾਲਾ ਪੁਆਇੰਟ? ਨੈਕਸਟ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਵਿਖਾਵੇ ਵਾਲੀ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿਅਰਥ। ਵਿਖਾਵੇ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਹੈ, ਵਿਖਾਵੇ ਵਾਲੀ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿਅਰਥ। दिखावा मतलब शो ऑफ करना, दिखावे का मतलब है शो ऑफ करना। कुछ व्यक्ति जेड़े की हन विखावे दे लई, सिर्फ कुछ व्यक्ति जेड़ा विखावे दे लई बारो निम्र हुंदे हन, बारो बड़ा मिठा बोलदे हन, ऐसा दिखांदे हन कि उन्हां वर्गा कोई चंगा इंसान है ही नहीं, ठीक है। पर असलियत दे विच, असल दे विच अंदरों उन्हां दे मैल भरी हुंदी है। जेड़ा बच्चा जेड़े इंसान विखावे शोफ करदे आ, ठीक है, बाहरों तो इस तरह दिखांदे आ कि उन्हां वर्गा चंगा इंसान कोई है ही नहीं। विखावे वाली निम्रता व्यर्थ, भाव कि कुछ लोग अजिहे हुंदे आन जेड़ा विखावे दे तौर ते, ठीक है, विखावे तौर ते दूसरे नाल मिठा बोलते हैं जां निम्रता पूर्वक भाषा की वरतों करते हैं, पर असल दे विच ओ जिहड़े इंसान हन अंदरों जिहड़े कि माड़े हुंदे हन, उहदा पता कदों लगता है जदों सानूं मदर मुसीबत विच, ठीक है, जदों मुसीबत विच फसे किसे व्यक्ति की मदद नहीं करता। होर कदों उहदे सामने दस्सिया, जदों साडे सामने कोई व्यक्ति जां की है, पहला सानूं पता कि हाँ व्यक्ति बड़ा चंगा है, ठीक है, तुहानूं पता ही बड़ा व्यक्ति बच्चे, पर जदों तुहानूं उहदी लोड पई, ठीक है, बहुत बहुत तुसीं मुसीबत विच हो, तुहानूं उस व्यक्ति की लोड पई, तां तुसीं उहदे कोल की मंगी, मदद मंगी, ते उस समय उहने की कर दित्ता, इनकार कर दित्ता, ठीक है। जदों उस व्यक्ति की जिहड़ा विखावे वाला व्यक्ति है, विखावे वाले व्यक्ति की जदों सानूं मदद की लोड़ पैंदी है, पर उस समय उह मना कर दिंदा है, ते उत्थों पता चलदा है कि उह विखावे, ठीक है, विखावे दे तौर ते ही मिठा बोल रहा है, ठीक है, उस समय पता चलता है, ठीक है, जो सानू दी मदद की लोड़ पैंदी, जे उह तेरी मदद नहीं करता, ठीक है, उस समय पता चलता है कि व्यक्ति विखावे के तौर पर जिहड़ा कि इह बोल रहा है, भाव कि अजिहा व्यक्ति जिहड़ा विखावे तौर पर निम्र हुंदा है, मिठा हुंदा है, उहदी अजिही निम्रता किसे काम नहीं आउंदी, किसे व्यक्ति दे काम नहीं आउंदी, उह किसे दा कोई फायदा नहीं कर सकदा। इसलिए अजिहे व्यक्तियों तो दूर ही रहना चंगा होता है।
ठीक है, नेक्स्ट है निमरता दे नाम या मिठास से निमरता किवें धारण की जा सकती है। मिठास से निमरता मिठास से निमरता किवें धारण की जा सकती है। हुण बेटा असीं मिठास ते निमरता किस तरह प्राप्त करिए, केड़े गुणा नूं अपनाईए या केड़े काम करिए कि साडे विच। हां बेटा अरविंद बोल बेटा, आदत है के चंगे तरीके ना बुला के। हाँ वेरी गुड बैठे बेटा। हाँ सिमरन एक सेकंड। हाँ बेटा ठीक है, हमेशा सच। हाँ बेटा जरूर समय की मदद करके। हाँ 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 परमात्मा के विश्वास से धीरज रख के। हाँ हाँ बेटा हाँ वड्डिया की इज्जत करके। होर एक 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 एक। हाँ बेटा लोड़वंदा की मदद करके। हाँ वेरी गुड, गुस्से नूं त्याग के। हाँ होर बेटा। हाँ बेटा वंशिका। हाँ बेटा हाँ भक्ति करके, परमात्मा की भक्ति करके, मन में खोट ना रख के। हाँ होर ठीक है। हाँ प्यार ना बोलते, मतलब यही सारे अपना पॉइंट नु कंबाइन करके लिखो। ठीक हो ठीक है, अपना किवें प्रॉपर कर सकते हैं। एक ता गुस्से नु त्याग के फॉर्मूला लिख लो। लिखो वेट बेटा, गुस्से नु त्याग के हाँ फॉर्मूला ना पाके लिख लो। गुस्से नु त्याग के धीरज बोलिया ना। हाँ परमात्मा से विश्वास से धीरज परमात्मा की भक्ति लीन रख लो, चाहे परमात्मा से विश्वास रखे से धीरज करके। भाव की है नी कि परमात्मा जे उस समय कोई चीज की लोड़ है आप कहिए मैं हूने क्यों नहीं मिली, नहीं धीरज रखो, हौसला रखो कि कोई गल नहीं, परमात्मा ने जे सानू अज नहीं दी शायद कोई चंगा ही सोचा होगा, शायद मैनू इस नालों वध कुछ मिलना होगा। ठीक है जी, मैनू परमात्मा ने चीज नहीं दी, शायद परमात्मा ने मेरे बारे चंगा सोचा, मैनू इस नालों भी होर वधिया मिलना होगा। ठीक है, मतलब परमात्मा ने विश्वास रखो, धीरज रखो, परमात्मा ने विश्वास रख के धीरज करके, वड्डिया का आदर करके। एक एक बेटा एक ही लिखना। वड्डिया का आदर करना, सच बोलना, किसे लोड़वंद की मदद करना, लोड़वंद की मदद करना, गुस्से नूं त्यागना, अहंकार ना करना, परमात्मा की भक्ति करके। ठीक है, जे असीं इन्हां गल्लां नूं अपनावांगे तां साडे विच मिठास ते निमरता जरूर आवेगी। ठीक है, जे असीं इन्हां गुणां नूं अपनावांगे तां साडे विच मिठास ते निमरता जरूर। नेक्स्ट है निमरता दे लाभ। हुण निमरता दे की लाभ है, निमरता दा की फायदा है, जिस इंसान विच निमरता ते मिठास होएगी ठीक है उहदा सानूं की लाभ है। हाँ बेटा हाँ साडा अपना मन खुश रहेगा। होर हाँ बेटा एक मिनट,
हाँ असी अपने आप नूं खुश रख सकदे, अपने आप नूं भी खुश रख सकदे आ ते दूसरिआं नूं भी। हाँ हाँ बेटा, हाँ साडे मन नूं इक शांति या खुशी मिलेगी। हाँ हाँ, आदर सत्कार पैदा होएगा, ठीक है, जिहड़ा साडे लई दूसरिआं दे मन विच आदर पैदा होएगा। हाँ बेटा, हाँ हाँ संतुष्टि मिलेगी। हाँ हाँ, गुस्सा नहीं आएगा। हाँ मुसीबत विच होवांगे तां साडी भी मदद करनगे। हाँ साडा सानू दुआवां मिलनगे, ब्लैसिंग। हाँ ठीक है, होर क्लियर है पॉइंट, लिख लो बेटा। दे निमरता दे ला, जिस व्यक्ति दे विच निमरता होवेगी उस व्यक्ति दा हर कोई आदर सत्कार करेगा। जिस व्यक्ति दे विच निमरता होएगी ओदा हर कोई आदर सत्कार करेगा। निमरता होवेगी, हर इंसान ओदी रिस्पेक्ट करेगा, आदर करेगा, ओदे मन नूं शांति मिलेगी या उन्हूं खुशी मिलेगी। ठीक है, उस इंसान नूं शांति या खुशी मिलेगी। ओ इंसान जिंदगी विच हमेशा तरक्की हासिल करेगा, ओ इंसान हमेशा जिंदगी विच तरक्की हासिल करेगा। हाँ दुआवां मिलनगियां या हर इंसान असीस दा दुआ मिले। ठीक है, ते अजिहे व्यक्ति दी मदद हर इंसान करेगा। ठीक है, बस अजिहे व्यक्ति दी मदद हर कोई करेगा। बस बेटा नहीं लिखा। नेक्स्ट है लास्ट पॉइंट, सारांश। नेक्स्ट है लास्ट पॉइंट, सारांश। इस प्रकार असीं कह सकते हां कि निमरता ते मिठास एक अहम ते वड्डा गुण है। इस प्रकार असीं कह सकते हां कि निमरता ते मिठास एक अहम या वड्डा गुण है, जो साडे जीवन नूं मिठास एक वड्डा गुण है, जो साडे जीवन नूं उचाइयां तक लै जांदा है या सानू तरक्की दी राह ते लै जांदा है। जो साडे जीवन नूं तरक्की दी राह ते, ठीक है, लै जांदा है। निमरता ते मिठास धारण करके, निमरता ते मिठास धारण करके असी किसे भी मुसीबत दा सामना बड़ी आसानी नाल कर सकते हाँ। निमरता ते मिठास धारण करके असी हर मुसीबत दा सामना बड़ी आसानी नाल कर सकते हाँ। बैठ के लिख ले। क्लियर है सारे पॉइंट? ठीक है, ऐसे ही तुक्का है दार लेख मिठ नीवी नानका गुंज गए तत्। हुण इहदे लेख दे नाल ही लेटी नाल ही हुण आपां लैटर करनी है, निजी पत्र। ठीक है, सुनो, निजी पत्र तुहाडे सिलेबस विच है अरविंद, सिलेबस विच है। दो तरह के पत्र है लिखे हुए, एक निजी एक दफ्तरी पत्र। ठीक है, निजी पत्र होंदे है जेडे असी अपने दोस्तां मित्रां रिश्तेदारां नूं सुनेहे दे रूप लिखदे हां, ते दफ्तरी पत्र ओ हुंदे है जेड़ा किसी सरकारी या गैर सरकारी अधिकारी नूं लिखे जांदे है। हाँ, जिवें नगर निगम नूं, नगर निगम नूं, पोस्ट मास्टर नूं,
ठीक है, स्कूल दे प्रिंसिपल नू, ठीक है, उन्हें दफ्तरी पत्र, एक मिनट बेटा प्लीज, और एमसी और एदे नाल रिलेटेड जे एमसीक्यू इक दा क्वेश्चन आए की आएगा निजी पत्र लिखन दा फॉर्मेट लग कह रहे दफ्तरी पत्र लग बेटा कंफ्यूज किदे विच हुंदे आ स्टूडेंट कई बारी बच्चे की पता ही नहीं हुंदा जिहड़ा विशा है सब्जेक्ट आपां लिखदे ना विशा कई बारी निजी पत्र दे विच विशा लिख दिंदे हो याद रखना चाहे नोट कर लो पॉइंट निजी पत्र दे कदी भी विशा नहीं लिखदा लिख लो वाला पॉइंट निजी पत्र दे विच विशा नहीं लिखना दस ते दफ्तरी पत्र दे विच विशा आंदा है सिर्फ निजी पत्र नु छड़ के बाकी सारे च विशा है ये याद रखना कई बार की करते हो निजी पत्र भी आंदा है ओदे विच भी विशा लिख देंदे निजी पत्र दे विच विशा नहीं आता दफ्तरी पत्र दे विच विशा जेड़ा की आता है ठीक है ये याद ने कई बार गलत लिख देंदे निजी पत्र आंदा ओच विशा लिख देंदे ये याद ने मेन पॉइंट ठीक है बेटा राइम साइड पे लिखना है प्रज्ञा भवन प्रज्ञा भवन तो बाहर कोमा ते पप्पे दे पैच ज्यादा नहीं पाना पूरा ज्यादा पाना उस तो बाद डै डै शहर पूरा विराम दे शहर का नाम नहीं लिख शहर का नाम नहीं लिखना उस तो बाद मिट्टी मिट्टी पूरी लिखनी है ठीक है नंबर की चीज लिखनी 8 अक्टूबर कोमा 2021 फुल स्टॉप हाँ नेक्स्ट है लेफ्ट साइड से ठीक है जेता मिस्टर है सहेली है बड़ा भरा है बड़ी भैन है वो अलग है फिर बड़िया का अलग होता है ठीक है अब पहले छोटे लग ठीक है भैन भरा का कर रहे हैं प्यारे भरा मित्र दोस्त ठीक है नेम लिखना जेड़ा भी होएगा ठीक है नाइन छोड़नी है नहीं नहीं प्यारे मित्र भरा का नेम लिखना ठीक है उस तो बाद जितने लाइन खत्म हुई है कोमा उसे नाल ही लाइन नेक्स्ट लाइन पे कोमा कोमा का निका निका प्यार लिख सकते हो अगली लाइन मिट्टी तो अगली लाइन च है बेटा नाम भरा भैन जेड़ा भी होएगा बेटा अलग क्या लिखवाओगी ना ले नेक्स्ट है निका मतलब दिलो निका प्यार या मिट्टी याद निका प्यार इसमें मिट्टी याद लिख सकते हो उसके बाद एक लाइन छोड़ के एक लाइन छोड़ के सेंटर तो असी इत्थे राजी खुशी आ हाँ हाँ अच्छा कट के सेंटर ठीक है असी इत्थे राजी खुशी आ ते सेंटर तो असी इत्थे राजी खुशी आ ते उम्मीद करते हाँ कि तुसी भी ठीक होवोगे लिख रही है पूरी लिख लो चल कोई गल नहीं असी इतने राजी खुशी हाँ ते उम्मीद करते हाँ कि तुसी भी ठीक होवो ठीक है बाकी जरा पत्थर होएगा और यहाँ 4-5 लाइन जेड़ा भी पत्थर होएगा और यहाँ 4-5 लाइन बेटा बैठ जा लास्ट दे विच बाकी गलियां मिलन से करांगे बाकी गल्ला
बाकी कलर मिलते करेंगे। फिर बेटा राइट साइड पे, ठीक है, तेरा बड़ा भरा तेरा बड़ा भरा फ्रेंड दोस्त या मित्र। फिर लास्ट विच डैश डैश ना पूरा विराम से केड़ा बेटा है बेटा ये मैं लिख के कुछ याद है का पेन मित्र दोस्त मेरे बच्चे ये बिना प्रिया नोट पे नोट करना।